माझ्या जैन बांधवांच्या माध्यमात कुठेही माझं व्यक्तिगत नाव घेतलं गेलं नाही माझा या विषयाशी संबंध कसा नाही ते अनेक वेळा पुराव्या सुद्धा मी आपल्या सगळ्यांच्या समोर कसा माध्यमांच्या समोर ठेवलो पण तरी हा विषय काही थांबत नव्हता आदरणीय बोधिवतीचा संदेश या दिवशी मी व्हिडिओच्या माध्यमातून पाहिला तर नेमकं मंत्री मुरलीधर मोहोळ काय बोलतात याकडे आपलं लक्ष असणारच आहे तुर्तास अन्य काही घडामोडींचा सविस्तर आढावा वेगवान स्वरूपात आता आपण घेणार आहोत बघूया राज्याचे उपमुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे शुक्रवारी रात्री तातडीने दिल्लीला रवाना झाले त्यानंतर आज शिंदे यांनी पंतप्रधान मोदींची भेट घेतली या भेटीनंतर शिंदेना धन्येकरांविषयी प्रश्न विचारण्यात आला त्यावेळी धनंगेकरांना काय सांगायचंय ते सांगितलंय असंही शिंदेंनी म्हटलं महत्वाचं म्हणजे काल मुरलीधर मोहोळ आणि धनगेकरांकडून होणाऱ्या आरोपांच्या पार्श्वभूमीवर मुख्यमंत्र्यांची वर्षा निवासस्थानी भेट घेतली आता थेट पुन्हा एकदा पुण्यामध्ये जाणार आहोत मंत्री मुरलीधर मोहोळ बोलत आहेत महात्म्यांचा आदर ठेवला पाहिजे गुरुदेव जयंती सांगितल्यानंतर त्यांच्या दर्शनाला आलो ते, ते सांगतील या सगळ्या विषयामध्ये त्याच वेगळं राजकारण झालं आमच्या जैन माध्यमांनी तिथल्या जैन मोठी विषय आज कोयच्या राजकारणासाठी डायव्हर्ट होत गेला आणि व्यक्तिगत राजकारण आणि त्याच्यावरती अनेक गोष्टी घडत गेल्या पण हे जास्त दिवस चांगलं नाही आणि म्हणून मी या ठिकाणी आज एवढच आश्वस्त करतो आपल्याला विनम्र अभिवादन करतो आपल्या समोर एवढंच सांगतो कि या शहराचा लोकप्रतिनिधी म्हणून या शहराचा खासदार म्हणून जे काही जन बांधवांच्या सोबत न्याय होणं अपेक्षित आहे पुढच्या काही दिवसात त्याचा न्याय होण्यासाठी माझी महत्वाची भूमिका राहिली आणि लवकरात लवकर हा विषय समाजाला हवा तसाच सुटला जाईल हे मी या ठिकाणी आपल्याला अस्वस्थ करतो कुठल्याही प्रकारे आपल्याला आपल्या हक्कासाठी न्यायासाठी भांडावं लागणार नाही आपल्याला कुठल्याही प्रकारच त्रास होणार नाही हे या ठिकाणी मी खात्रीलायक आपल्याला सांगतो आणि म्हणून शेवटी ही भूमिका कोणीतरी घ्यावी लागते हा उशीर यासाठी झाला की त्याच्यामध्ये माझं नाव घेतलं गेल्यामुळं कदाचित त्याला उशीर झाला की कधी भूमिका द्यावी पण सातत्याने आपल्या सगळ्या लोकांशी मी संपर्कात होतो आपले योग्य जी असतील लक्ष्मीकांत असते अक्षय असेल या सगळ्यांशी सुद्धा सातत्याने संपर्कात होतो आणि म्हणून हा विषय अधिक न वाटता तो दिवस आपण जे सांगा त्या पद्धतीने हा विषय संपेल तो पुढच्या काही दिवसाच्या आत म्हणजे आपल्याला जे आपण घोषित केले पुढचा आपण जो अन्न त्याग करण्याचा जो निर्णय घेतला आहे मी आपल्याला या ठिकाणी सांगतो की वेळ घेणार नाही त्याच्या आत मध्ये हा सगळा विषय संपेल आपल्याला हवा तसं संपेल एवढंच त्या निमित्तानं आपल्याला ते आप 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 आश्वस्त करतो आणि आपण मला ज्या पद्धतीने प्रेमाची आपुलकीची एक साथ जे आव्हान केले शेवटी प्रेमाला त्यामुळे आपण आव्हान केले आपण त्याच पद्धतीनं हा विषय कसा सांगते यासाठी या शहराचा या लोकप्रतिनिधी म्हणून आपल्या सगळ्यांचा भागदार म्हणून तुम्ही मला निवडून दिलाय माझं जनतेप्रती पहिलं आहे त्यामुळे आज समज हा ज्याला खूप दिवस पुढे जाऊन सुद्धा आपण त्याच्यावरती काम करू

आते के साथ में कि सालों किसी के साथ जा नहीं सकता पर मीडिया का जमाना है तो हमारे बच्चों ने वीडियो बनाया और मैंने सांसद जी के नाम से एक आह्वान कि क्या जनता के जनप्रतिनिधि राजा हैं और यहाँ की जनता ने आपको भरपूर प्यार दिया है अच्छे मतों से चुनकर के आपको भेजा है और आप पहली बार में केंद्र में आक्रोषे हैं तो उस जनता के प्यार पर ध्यान रखिए और जैन समाज के साथ जो अन्याय हो रहा है उसके खिलाफ आप आइए हमारे साथ आइए आज वो आए हैं आने में वो उनको आने में देर हुई है लेकिन मैं आपसे कहना चाहूँगा आप हमारी पीड़ा को समझिए कि यदि कोई हमारे भगवान राम के मंदिर का ट्रस्टी बन करके और मालिक समझ करके यदि वो पैसे दे रहे तो क्या हमें पीड़ा नहीं होगी हमें दुख नहीं होगा आज मुझे इतना दुख लग रहा है पीड़ा हो रही है कि जो भगवान सबको अनंत रूप में देखते हैं सत्तर साल से करीब करीब सिक्सटी सेवन ईयर से भगवान यहाँ विराजमान है ये अपन सब जानते हैं, उसके बावजूद भी कल यहाँ पर इंच इंच माफ करके भगवान को उनकी दवाई देनी पड़ रही है समाज पर ऐसी दर्शा आ जाए ये बहुत दुखनीय है मन को बहुत पीड़ा पहुंचती है इसलिए आप ध्यान रखिए कि हम साधु हमने अपना जो भगवान महावीर से समर्पित किया हमारे प्राण जाए लेकिन अपने प्राण तो नहीं छोड़ेंगे मैंने सत्रह अक्टूबर को ही आह्वान कर दिया है एक नवंबर के पहले पंद्रह के अंदर अंदर में ये बोगस डी सेल कैंसिल होना चाहिए और मात्र कैंसिल से काम नहीं चलेगा इसके साथ में आगे कभी ऐसी कोई पुनरावृत्ति नहीं होना चाहिए ऐसी पुनरावृत्ति नहीं होना चाहिए दृष्टि को आगे ऐसा कोई गलत कार्य नहीं करना चाहिए ये मैं विशेष आह्वान के के दिया है तो आप जनता जैन समाज कभी धंधे में यूज करता है कभी झगड़े में नहीं पड़ता कभी फसाद नहीं पड़ता है और मैंने स्पष्ट रूप से कहा है कि हमें कोई प्रकार का धंधा नहीं करना है हमें कोई तोड़फोड़ नहीं करनी है लेकिन हमारी मांग है हमारा अधिकार है ये जो मंदिर अकेला ऐसा मंदिर नहीं होता है जैसे अभी कौन सा गणपति बाबा का मंदिर है भगवान तो की मूर्ति छोटी सी है छोटा सा हाथ है लेकिन पूरा कैंपस साढ़े ग्यारह का है राम लला का मंदिर है छोटा सा गर्ण गर्ण है लेकिन सौ एकड़ का पूरा मंदिर है हमारा तो समीर शिखर जी छोटे चरण लागू लेकिन सत्ताईस एक किलोमीटर के अंदर पूरा समीर शिखर जी है ऐसे ही जहां से कैंपस शुरू हो जाता है क्षेत्रपाल भीड़ ये और मंदिर का ही केवल साथ पूरा कहलाता है ये मंदिर ही रहना चाहिए दाता के दान दाता ने दान दिया है और दान देकर किया है उसने लिख दिया है कि मेरा जो दान है ये हमेशा समाज के धार्मिक शैक्षणिक और सामाजिक कार्यो में ही इसका उपयोग होना चाहिए हमारे तो अधिकार की रक्षा मुझे एक तारीख के पहले पहले दिन कैंसर और साथ में जो बोर्ड में चल रहा है विषय सब पूरा समाप्त हो जाना चाहिए और आगे इस प्रकार की पुनर्ति नहीं होना चाहिए बल्कि मैं आपसे अपेक्षा आप करूँगा पर जहाँ हाँ बच्चों के लिए हॉस्टल है ऐसी आधी का स्थान खाली है स्थान खाली और पेड़ों को नुकसान न पहुंचाते हुए उस खाली स्थान में और हमारे समाज की गरीब महिलाओं के लिए उनके रोजगार का उपलब्ध किया जाए हमारे भारत देश की जो बच्चियाँ आती है यहाँ पर उनके लिए दस हॉस्टल की व्यवस्था बन जाए हमारे गरीब लोग जो रहते हैं उनकी व्यवस्था बन जाए लेकिन पेड़ एक भी न काटा जाए उसमें विशेष सहयोग आपका हमें चाहिए और मैं कहना चाहूंगा कि इस विषय में ये हमारी लड़ाई किसी पार्टी से नहीं है किसी पक्ष से नहीं है किसी धर्म से नहीं है शासन से नहीं है प्रशासन से नहीं है हमारी लड़ाई धर्म की लड़ाई है अधर्म की क्या वन लड़ाई है अंदर की क्या वन लड़ाई है तो इसमें कोई प्रकार की व्यक्तिगत टिकट किस प्रकार की ना करे और मैं आज बोलूंगा कि आज हम यहाँ तक पहुंचे हैं पर जब तक आप हमारे पास में कैंसिल नहीं कर देंगे हमको संतोष मिले चैन नहीं मिलेगा ये भी एक तारीख के पहले पहले कैंसल होनी ही चाहिए में जो मीडिया है उनको विशेष रूप से उनको आशीर्वाद दूंगा कि मीडिया ने सत्रह तारीख से लेकर आज तक मोर्चा निकलने के बाद बहुत अच्छी भूमिका निभाई है सारे जनप्रतिनिधि है उन्होंने भी समाज के साथ में अच्छी भावना भाजी है अच्छा साथ दिया है हर पक्ष में हर पार्टी ने साथ दिया है लेकिन ये राजनीति छोड़ करके कैसे धर्म को बचाए धर्म बचेगा तो हम बचेंगे धर्म बचेगा कुछ भी नहीं बचेगा तर पुण्यामधल्या जैन बोर्डिंगमधून बोलत होते मंत्री मुरलीधर मोहन आणि त्यांच्यानंतर आता जैन मुनी तिकडे बोलत आहेत